Good morning, dear students. Today we will study supplementary book, chapter 6, The Law of the Jungle. In this chapter, Mowgli is a main character, but he lives with the wild animals. Mowgli is a boy who has grown up in the jungle. One year, it is so hot that the water truce is declared. Every creature can now come to drink at the same place without fearing to be killed by a bigger or stronger animal. Mowgli एक लड़का है जो कि जंगल में पला बड़ा है. एक साल it is so hot, इतनी गर्मी पड़ी कि that the water truce is declared, कि पानी का काल घोषित कर दिया गया. और हर प्राणी यानी कि हर जानवर को can now come to drink एक ही place पर पानी पीने के लिए बोला गया. विदाउट फियरिंग टू बी किल्ड, और बिना डरे कि उसका शिकार कर दिया जाएगा बड़े या स्ट्रॉन्ग एनिमल के द्वारा. बाय द लॉ ऑफ द जंगल इट इज़ डेड टू किल एट द ड्रिंकिंग प्लेस वंस द वाटर ट्रूस हैज़ बीन डिक्लेयर. जंगल के नियम के अनुसार इट इज़ डेड टू किल, उसको मृत्युदंड दिया जाएगा जिसने कि पानी पीते हुए जानवर का शिकार किया, जैसा कि उस कंडीशन को वाटर ट्रूस डिक्लेयर्ड कर दिया गया था, पानी का काल डिक्लेयर्ड कर दिया गया था. द जंगल पीपल केम अप स्टार्व्ड एंड टायर्ड टू द शिंकन रिवर. टाइगर, बियर, डियर, बुफेलो ऑल टुगेदर ड्रैंक द वाटर एंड स्टेड नियर इट टू एग्जॉस्टेड टू मूव ऑफ. जंगल के सभी जानवर जो थे केम अप, बाहर आए स्टार्व्ड एंड टायर्ड, वो बहुत ही भूखे थे और बहुत ही थके हुए थे. श्रंकन रिवर जो कि नदी में जिसमें बहुत कम पानी हो गया था, टाइगर, बियर, डियर, बुफेलो सभी एक साथ पानी पीने के लिए आगे बढ़े और रुके एक दूसरे के पास, और वे सभी बहुत निराश थे टू मूव ऑफ आगे बढ़ने के लिए. इट वॉज हेयर दैट मोगली केम एवरी नाइट. ये प्लेस था जहाँ पे मोगली हर रात आता था. द मोस्ट हंग्री ऑफ हिज एनिमीज वुड हार्डली हैव केयर फॉर द बॉय देन. और ज़्यादा उसके जो शत्रु थे वो बहुत ही भूखे थे, वुड हार्डली हैव केयर, और मुश्किल से ही वो केयर कर पा रहे थे उस लड़के की. हिज हेयर वॉज ब्लीच्ड बाय द सन. मोगली के जो बाल थे वो सूरज की तेज धूप से सफ़ेद हो गए थे. हिज रिब्स स्टूड आउट लाइक द रिब्स ऑफ अ बास्केट. और उसकी जो पसलियाँ थी वो बाहर निकल आई थी, जैसे बास्केट की रिब्स दिखाई देती हैं ऐसी हो गई थी. बट द आइज़ वर कूल एंड क्वाइट. लेकिन जो उसकी आँखें थी वो बहुत ही शांत थी. फॉर बगीरा द ब्लैक पैंथर टोल्ड हिम टू गो क्वाइटली, हंट स्लोली एंड नेवर टू लूज हिज टेंपर. बगीरा जो काला तेंदुआ था, उस जो उसका साथी था, टोल्ड हिम, उसने उसको बताया कि टू गो क्वाइटली धीरे से जाओ, हंट स्लोली धीरे से शिकार करो, एंड नेवर टू लूज हिज टेंपर, और अपने नियंत्रण को कभी भी, अपने कंट्रोल को कभी भी मत खो. इट इज़ इन इविल टाइम सेड बगीरा. बगीरा ने बताया कि ये बहुत ख़राब समय चल रहा है, वन हॉट इवनिंग, बट इट विल गो इफ़ वी कैन लिव टिल द एंड. लेकिन ये भी बीत जाएगा अगर हम लास्ट तक जिंदा रहेंगे. इज योर स्टमक फुल मैन कब, क्या तुम्हारा जो पेट है वो भरा हुआ है. देर इज स्टफ इन माई स्टमक but I still feel hungry. Do you think, Bagheera, that the rains have forgotten us and will never come again? जो मोगली है वो आंसर देता है कि पेट में थोड़ा बहुत है लेकिन अब भी मुझे भूख लग रही है और ऐसा लगता है कि रेंस जो है अब वो हमको भूल गई है और वे फिर कभी दोबारा नहीं आएगी. अब बगीरा उसको आगे बताता है कि नॉट आई, मैं ऐसा नहीं मानता. वी शेल सी द मोवा इन ब्लोजम ईयर, हम फिर दोबारा से मानसून को आता हुआ देखेंगे. कम डाउन टू द पीस रॉक एंड हियर द न्यूज़. पीस रॉक पर वापस आ जाओ और मेरे न्यूज़ को सुनो. ऑन माई बैक लिटिल ब्रदर, मेरी पीठ पर आ जाओ. एट द पीस रॉक दे वर जॉइंड बाय बालू द बियर, और पीस रॉक पर ही वे बालू यानी कि बियर से मिलते हैं. द वाटर कैन नॉट लिव लॉन्ग सेड बालू. बालू उनको बताते हैं कि जो वाटर है वो ज़्यादा समय तक नहीं बचेगा. लुक देर आर ट्रेल्स अक्रॉस द वाटर लाइक द रोड्स ऑफ मैन.
आदमी की बनाई हुई सड़कों की तरह पानी के अंदर भी अब दरारें पड़ गई हैं, यानी कि पानी सूखता जा रहा है। एट द बेंड ऑफ द पूल राउंड अ पीस रॉक स्टूड हाथी द वाइल्ड एनिमल विद हिज सन्स लुकिंग गॉन एंड ग्रे इन द मूनलाइट। एट द बेंड ऑफ द पूल पूल के मोड़ पर पीस रॉक के चारों ओर हाथी खड़े हुए थे, जंगली हाथी अपने बच्चों के साथ, और वो देख रहे थे। वो बहुत ही कमज़ोर, बीमार और भूखे दिखाई दे रहे थे, ग्रे कलर के हो गए थे इन द मून लाइट, चंद्रमा की चांदनी में वो बहुत ही ग्रे कलर के दिखाई दे रहे थे, बहुत ही कमज़ोर। ब्लो हिम वर द डियर, और उन्हीं के पास डियर था एंड द वाइल्ड बफेलो और जंगली भैंसे वगैरह खड़ी हुई थी। ऑन द अपोजिट बैंक वेयर द टॉल ट्रीज केम डाउन टू द वाटर एज वॉज द प्लेस सेट अपार्ट फॉर द ईटर्स। और उसी नदी के दूसरे किनारे पर बड़े बड़े पेड़ थे जो कि वाटर एज पर लगाए गए थे। वॉज द प्लेस सेट अपार्ट फॉर द ईटर ऑफ फ्लैश द टाइगर द वॉल्फ द पैंथर एंड द बियर एंड अदर्स। और जो मांस खाने वाले जानवर हैं, टाइगर, वॉल्फ, पैंथर और बियर और दूसरे जानवर, उन सब मांस खाने वाले जानवरों से जो पेड़ लगाए गए थे वो नदी के दूसरे किनारे